चलो देखते हैं क्या मिलता है। अरे ये क्या, ये तो कार लग रहा है। वाव ब्यूटीफुल, ये तो बहुत बढ़िया, इसमें पहिया भी लगा हुआ है। देखो कितना सुंदर है, स्लिम बिल्कुल है। वाव, चलो और देखते हैं क्या मिलता है। चलो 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 चलो, छुक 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 छुक। ये क्या दिख रहा है? अरे वाह, ये तो गाड़ी दिख रही है, स्कूटर दिख रहा है। ये तो हंटरवा पे स्कूटर दिख रहा है। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। वाह ये तो बहुत सुंदर लग रहा है। स्कूटरवा देखो कितना सुंदर लग रहा है। और डंपर मिल गया हमको, डंपर तो बहुत बढ़िया है। वाह ब्यूटीफुल, सो नाइस, सो कूल, सो ब्यूटीफुल। वाह बहुत बढ़िया लग रहा है। इसको करवा को इस पे रख लेते हैं और करवा को इसको रख लेते हैं। चलो आगे देखते हैं और क्या मिलता है। चलो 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 चलो, छुक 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 छुक। अरे ये क्या दिख रहा है? ये तो बड़का डंपरवा है क्या? बड़का डंपरवा के साथ ये करवा भी, ट्रैक्टरवा भी दिख रहा है। वाह ब्यूटीफुल, हो वाह वेरी नाइस। ये बहुत बड़ा डंपर है। ये तो ट्रकवा लग रहा है, बहुत बढ़िया ट्रक है। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। इस आज हमको बहुत सारा सामान मिल गया। ट्रकवा मिल गया, ट्रैक्टरवा छोटवा मिल गया, स्कूटरवा। चलो देखते हैं आगे क्या मिलता है। चलो चलो उसको कार को रख लेते हैं ट्रकवा में। चलो चलो चलो, छुक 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 छुक। अरे ये क्या दिख रहा है? ये तो बहुत सुंदर लग रहा है, गोलू मटोलू लग रहा है। देखो एक ऑटो भी लग रहा है, ऑटोवा लग रहा है टूट गया है, हाथिया ने इसको तोड़ दिया है। वाह ब्यूटीफुल, बहुत बढ़िया हाथी है, गोलू मटोलू सा लग रहा है। हाथी तो बहुत बढ़िया लग रहा है। बहुत सारा सामान आज हमको मिल गया। चलो चैनल को बच्चों सब्सक्राइब कर लो, आगे और वीडियो आती रहेंगी। बच्चों चैनल को सब्सक्राइब कर को जरूर रखो। बाय बाय बच्चों, बाय बाय।